हमारे चैनल ज्ञान विशेष को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाइए। दोस्तों, आज हम अड़ूसा के पौधे के फायदे के बारे में बात करेंगे। अड़ूसा का पौधा 1 से 4 फीट ऊंचा और झाड़ीदार होता है। इसकी पत्तियां 1 से 6 इंच तक लंबी होती है। इसके पुष्प सफ़ेद रंग के गुच्छेदार मंजरियों में होते हैं। इसका संस्कृत नाम वासक, अड़ूसा, वासा और हिंदी में अड़ूसा तथा विसोटा से जानते हैं। गुजराती में अरुड़सी कहते हैं और तेलुगु में पेदामानु कहते हैं। इसका अंग्रेजी नाम मलबार नट और लैटिन नाम अधाटोडा वासिका है। आयुर्वेद के अनुसार अड़ूसा कड़वा, कसेला और शीतल होता है। यह स्वर के लिए उत्तम, हल्का और हृदय के लिए गुणकारी होता है। यह कफ, पित्त और रक्त विकारों को दूर करता है। यह सांस, बुखार, प्यास और खांसी मिटाता है। यह अरुचि का नाश करता है और वीर्य विकारों में लाभकारी है। इसके फूल क्षय रोग को मिटाता है और खून की गर्मी को दूर करता है। दमा, श्वास, खांसी और क्षय रोग को मिटाने के लिए सदियों से अड़ूसा का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि अड़ूसा सेहत के लिए किस प्रकार से फायदेमंद होता है। यह दमा रोग ठीक करने की सबसे कारगर औषधि है। दमा रोग में अदरक के साथ अड़ूसा का रस मिलाकर 5-5 ग्राम की मात्रा में 3-3 घंटे दिन में पिलाएं। यह प्रयोग 40 दिनों तक लगातार करें। इससे दमा रोग खत्म हो जाता है। अड़ूसा की ताजी पत्तियों का रस निकालकर समान मात्रा में शहद मिलाकर दिन में 3 बार 2-2 चम्मच की मात्रा में पीने से सांस और खांसी की बीमारी मिट जाती है। यह कफ और श्वास की रामबाण औषधि है। अड़ूसा के साथ हल्दी, धनिया, गिलोय, पीपल, सौंठ और रिंगणी इन सबको मिलाकर पानी में उबालकर काढ़ा बनाएं। अब उस काढ़े में 1 ग्राम की मात्रा में काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर दिन में 3 बार सेवन करें। इसका कुछ सप्ताह तक निरंतर सेवन करते रहने से श्वास रोग नष्ट हो जाता है। इसके अतिरिक्त इसके पंचांग को साव में सुखाकर चूर्ण बनाकर रखें। इसकी नित्य 10 ग्राम की मात्रा में फंकी लेने से भी श्वास रोग नष्ट होता है। इसके अलावा इसके ताजे पत्तों का रस निकालकर पीने से सर्दी और जुकाम ठीक होते हैं। दोस्तों, यह नेत्र रोग में भी बहुत फायदेमंद होता है। इसके लिए अड़ूसा के 2 से 4 फूलों को गर्म करके आंखों पर बांधने से आंखों की सूजन उतर जाती है। यह मुंह के रोगों में भी काफी फायदेमंद होती है। अड़ूसा के 3 से 4 पत्तों को चबाकर उसके रस को चूसने से मुख के छाले मिटते हैं। इसके अलावा इसके पत्तों का काढ़ा बनाकर कुल्ला करने से मसूड़ों की पीड़ा नष्ट होती है। इसकी टहनी का रोजाना दातुन करने से दांतों के कई रोग नष्ट होते हैं और दांत मजबूत बनते हैं। अगर बुखार हो गया हो तब अड़ूसा के पत्तों का काढ़ा बनाकर दिन में 2 बार सेवन करने से बुखार उतर जाता है। यह रक्त विकार से उत्पन्न हुए फोड़े फुंसियों को दूर करता है। इसके लिए अड़ूसा के पत्तों को पीसकर गाढ़ा लेप बनाएं और फोड़े फुंसियों पर लगाते रहें। इससे शीघ्र ही फोड़े फुंसियों से आराम होता है। अगर किसी को मसूरिका हुई हो तो अड़ूसे के ताजे पत्तों का रस निकालकर शहद मिलाकर 1 सप्ताह तक पीने से मसूरिका ठीक हो जाती है। यह नक्सीर और रक्तपित्त में लाभकारी होती है। इसके लिए अड़ूसा की जड़ की छाल के साथ इसके पत्तों को मिलाकर काढ़ा बनाएं। उस काढ़े का 2 चम्मच की मात्रा में दिन में 3 बार सेवन करने से नाक और मुंह से खून आने की समस्या दूर होती है। तो दोस्तों, ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में फिर एक नई जानकारी।